देखा भैया सरकार के एगो नया नियम हो ऑनलाइन सब ऐप वापस शो कर रहा है कि जनरल बोगिया पीछे रहते स्टेशनवा पर खड़ा रहला के बाद कह है कि अब आगे अतव वो बतिया ठीक है, लेकिन 12 बजे 1 बजे रतिया के कह है तो समझ इतना दूर सब कैसे आवा जा हती से और कितना दिक्कत हुआ है। देख लो कैसे सब भागे थे पीछे। सरकार भी बात पहुँचाऊँ ओकरा बताऊँ एकरा में सुधार करे। बस जय हिंद।